गाइस आप देख रहे हैं माय कैट मल्टी शॉट्स। तो आज और फिर मल्टी का क्यूट सा बच्चा बोल रहा। ओए हाय, ओ ये रही हमारी प्यारी मल्टी और ये रही उसकी मोटी पूंछ। हेलो मल्टी, तो है हमसे सो रही है। हाय मल्टी, बड़ा क्यूट बच्चा। अरे मल्टी क्यूट बच्चा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पे हो तो चैनल सब्सक्राइब करिएगा। मैं मिलता हूँ आप लोगों को वीडियो में। गुड बाय गाइस।